बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दे फजल करम नाल अज ना व्लॉग करने हैं जी शुरू। रमज़ान मुबारक ना इतना अच्छा महीना जाना पा ते अज 8वां रोज़ा माशाल्लाह जी, बहुत ही ज़बरदस्त रोज़े जाने पे। ते तुसां ने किया जे रोज़े जाने कॉमेंट ज़रूर दस्सेआ है। ते बाकी लव यू हो गया। थंबनेल तक्की किंदा हो सी तुसां कि किस सनाए नहीं मैं वीडियो बनाना पा अनबॉक्सिंग करनी सी, क्योंकि अज मैं बहुत खुश हाँ। एक चीज़ आंदी मोबाइल, तो मोबाइल में किनी है अस तकरीबन 2 दिन पहले, लेकिन मैं कुछ वजह से वीडियो ना बनाई सकिया, माजरत। लेकिन मैं जिसलै घर आंदा तो उसकी अनबॉक्स तो मैं उत्थे ही करी छोड़ा था, क्योंकि उत्थे ज़रूरी होना अनबॉक्स करना, चेक करना पैना उत्थे फ़ोन। तो बाकी तुसां की दसने मारूं मैं दोबारा अनबॉक्स करना, तो वीडियो तुसां लाइक शेयर करे ज़रूर। तो आ जाओ मैं तुसें अनबॉक्सिंग करने दसना फ़ोन। जनाब असां इसकी अनबॉक्स करने वाले हैं, तो तुसां वीडियो तको। तो वीवो y21 ही असां अनबॉक्सिंग शुरू करने वाले हैं, तो तको तुसां। तो जनाब असां ये असां सैमसंग S8 आ, तो वो असां फ़ोन किंदा वीवो y21। तो S8 हुण इसना डैमेज हो गया सा, इस वजह से असां न्यू फ़ोन किंदा। बाकी अनबॉक्सिंग करने आ ते नाल तुसां की वीडियो दसने आ। तो जनाब असां हुण इस डब्बे की ओपन करने आ। फ्रेंड मोबाइल शॉप कलर सैदानी बहुत ही बेहतरीन शॉप है। तो असां इत्थों ही तकरीबन सारे फ़ोन इत्थों ही किन्ने आ। तो बाकी असां चेक कराने आ वीवो y21। ये है जी वीवो y21। इसनी है 5000 mAh बैटरी है, 4 GB रैम, तो 1 GB एक्सटर्नल है, तो 5 होएगी, चलो 5 GB रैम करी छोड़ो इसनी। तो कलर इसना ब्लू आ। बाकी इसकी खोल रहे हैं तो डिज़ाइन चेक करने हैं किया जावा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ए जनाब वीवो y21 सीरीज़ नहीं, वीवो y21 मुँह निकली है ऐसा तक की सकते हो ये फ़ोन आ। बाकी इसकी ऑन करने हैं, ऑन हो गया। चलो जी, चलो ऑन होना है, चलो तुसें बाकी सिस्टम दसने आ। ये नाल ट्रांसपेरेंट कवर देने, चंगा कवर नाल जरूरी होना चाहिए। बाकी होर बाकी चीज़ां चेक करने पे तो ये वारंटी कार्ड, चार्जर इसना बहुत चंगा फास्ट चार्जर है इसमें। बाकी ये सिम करने मारूँ ये यूज़ होनी पिन, हेडफोन छूने को नहीं देने, बाकी ठीक है सिस्टम। बाकी ये फ़ोन चलाई चेक करने किया जावा। एक मिगी गिफ्ट मिले तो उसने मैं अनबॉक्सिंग करना वा। बाकी सही फोन ने थे अच्छे फीचर मिगी दसने पे, बाकी तुसें नाल चलो शेयर करने चुले हाँ, ठीक है ना। बाकी तुसें चेक कराने हैं जी इसने फंक्शन केड़े केड़े वे। सेटिंग ही चलने हैं, सेटिंग चेक करने हैं इसने क्या क्या सिस्टम है। इसने सेटिंग ही चेक करने हैं जी कितना प्रोसेसर है। मैं वॉइस पीछे भरना पाता है, नहीं समझ लगनी कितना प्रोसेसर है। चलो बात चेक कराई और साथ है। बाकी और सिस्टम है वाना मैं असा सब जरूरी कैमरा चाहिए, कैमरा ठीक है, दूआ बैटरी भी 5000 mAh, ये दो चीज़ां ठीक हैं। बाकी असें कोई गर्ज को नहीं फोनै नाल, ते और भी सिस्टम ठीक है। बाकी वीवो चंगा फोन है। बाकी हूँ इसने असां वीडियो बनाई चेक करने कि बननी ते तकने वीडियो। हाँ वीडियो बना रहे हैं वीवो y21। इसना कैमरा सेलेक्ट किया जाए ये तुम ज़रूर कमेंट बॉक्स ज़रूर दसना मिगी। बाकी पीछे व्यू चेक करो, बहुत ही प्यारा व्यू हो रहा है। ते बस हूँ अफ्तारी ना टाइम होने वाला, ते चहलकदमी थोड़ी करने से ते मैं क्यों ना नाल कैमरा ना रिजल्ट भी असां दस्सी ओड़ने कि रिजल्ट है इसना।